सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गबरू चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों, पबजी का अपडेट आने के बाद उसमें माइक का ग्लिच बहुत ज़्यादा चल रहा है, यानी कि ना तो आपकी आवाज़ आपके टीममेट्स को जा रही है और ना ही आपके टीममेट्स की आवाज़ आपको आ रही है। तो गाइज ऐसे में पबजी खेलना बोरिंग सा लगता है जब आप अपने ही टीममेट से कुछ बात नहीं कर पाते हैं। मतलब बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता यार ऐसे पबजी खेलने में। टीममेट्स के होते हुए भी आप पबजी को खेलते हुए बोर होते होगे। गाइज ये वॉइस का जो ग्लिच है ये आपको नए अपडेट्स में बहुत ज़्यादा देखने को मिला होगा। पहले भी कभी कभी हो जाता था, लेकिन जब से 1.3 का अपडेट आया है तब से तो बहुत ज़्यादा माइक ग्लिच की प्रॉब्लम हो रही है। तो गाइज ऐसे में आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए बहुत तगड़ी ट्रिक लेकर आया है आज की इस वीडियो में। उसके लिए ना तो आपको किसी VPN की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही किसी ऐप की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही आपकी आईडी पर कोई इफेक्ट आएगा। वो बिल्कुल सेफ ट्रिक है, आप उसे किसी भी फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज पहले मैं आपको अपने फ़ोन में गेम चलाकर दिखा देता हूँ। मेरे फ़ोन में भी माइक ग्लिच की प्रॉब्लम हो रही है इस टाइम। मैं आपको लाइव प्रूफ सारी चीज़ें दिखाऊंगा, उसके लिए आपको बस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है। तो गाइज ये मैंने एक TDM स्टार्ट कर दिया है अपने फ़ोन में। गाइज मैं आपको यहाँ पर अपने गेम के माइक को ओपन करके दिखा देता हूँ। हेलो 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 हेलो। तो गाइज यहाँ पर देखिए मेरे गेम का माइक ऑन है, लेकिन मेरे टीममेट्स को मेरी आवाज़ नहीं जा रही है। अगर मेरे टीममेट्स को मेरी आवाज़ जाती होती तो यहाँ पर लोगो आता बना हुआ मेरे नाम के आगे, और गाइज आपको दिख रहा होगा ना ही मुझे कोई मेरे टीममेट्स की आवाज़ आ रही है। तो गाइज मैं अपने टीममेट से बात नहीं कर पा रहा हूँ, इसलिए मुझे बहुत बुरा लग रहा है गेम खेलते हुए। बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा है गेम में। तो चलिए गाइज अब मैं आपको बताता हूँ वो हिडन ट्रिक जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा आप वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सचिन, आप देखें टेक्निकल गबरू। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ से होम में चले जाना है। होम में जाने के बाद आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको उसके सर्च बार में जाना है, और सर्च बार में जाने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना DNS। उसके बाद आपके सामने एक प्राइवेट DNS नाम का ऑप्शन आएगा, आपको इसे ओपन कर लेना है। ये सभी फ़ोन्स में होता है। अब दोस्तों ये आपका ऑफ होगा। आपको यहाँ पर क्या करना है, प्राइवेट DNS को चूज़ करना है। अगर यहाँ पर कुछ लिखा हुआ तो आपको उसे कट कर देना है, और यहाँ पर आपको टाइप करना DNS.google। जिस तरह से मैं टाइप कर रहा हूँ आपको सेम इसी तरह से टाइप करना है। DNS.google टाइप करने के बाद आपको इसे सेव कर देना है, और इसे सेव करने के बाद यहाँ से बैक चले जाना है। अब दोस्तों आपको अपने पबजी वगैरह को रिसेंट टैब से कट कर देना है। रिसेंट टैब क्लियर करने के बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन में एक बार फ्लाइट मोड को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको इसे ऑफ कर देना है और फिर से अपने फ़ोन को डाटा से कनेक्ट कर लेना है। आप वाईफाई से भी कनेक्ट कर सकते हैं अपने फ़ोन को। उसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन में अपने गेम को ओपन कर लेना है। अभी मैं आपको लाइव प्रूफ सारी चीज़ें दिखाऊंगा, इसलिए आपको वीडियो को कट करके नहीं जाना है। तो दोस्तों ये मेरा गेम ओपन हो रहा है, ये थोड़ा सा टाइम लेगा ओपन होने में, अभी लोडिंग चल रही है। तो गाइज ये मेरे फ़ोन में गेम ओपन हो चुका है। अब मैं आपको एक TDM मैच लगाकर दिखा देता हूँ सारी चीज़ें लाइव प्रूफ। देखते हैं इसमें मेरी साउंड मेरे टीममेट के पास जाती है या नहीं, या मेरे टीममेट्स की साउंड मुझ तक आ पाती है या नहीं। तो गाइज सारी चीज़ें लाइव प्रूफ देख लेते हैं, एक बार मैच स्टार्ट हो जाने देते हैं। तो गाइज ये आप देख सकते हैं मेरा टीममेट बोल रहा है और आपको आवाज़ आ रही होगी। मैं इनकी आवाज़ बंद कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए, क्योंकि ये गाने वाने गा रहे हैं और पता नहीं क्या बकचोदी काट रहे हैं। तो चलिए गाइज अब मैं आपको अपना माइक ओपन करके दिखा देता हूँ। हेलो हेलो हेलो। ये देखिए गाइज मेरे माइक से आवाज़ प्रॉपरली जा रही है। जैसे ही मैं कुछ बोल रहा हूँ मेरे नाम के आगे माइक का लोगो आ रहा है बना हुआ। तो गाइज मेरी आवाज़ प्रॉपरली जा भी रही है और मुझे मेरे टीममेट्स की आवाज़ आ भी रही है। अभी मैंने ये ऑफ करके मैं आपको दोबारा ओपन करके दिखा देता हूँ, क्योंकि पता नहीं ये लोग क्या बकचोदी काट रहे थे। तो गाइज दोबारा से मैं आपको अपना माइक ओपन करके दिखा देता हूँ। उस साले ने मार दिया पीछे से, रुक जा भी देखते हैं तेरे को भी। तो गाइज ये मेरा माइक ओपन है और यहाँ पर प्रॉपरली आवाज़ जा रही है मेरे टीममेट्स को। मैं इनकी भी आवाज़ खोल देता हूँ 1 मिनट के लिए। अरे उसके आगे कुछ आता है। गाइज ये लोग कुछ बोल रहे हैं, आपको इनकी आवाज़ आ रही होगी।
तो गाइस इस तरह से आप अपने पबजी में माइक ग्लिच की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। ये ट्रिक बिल्कुल सेफ है, इससे आपकी आईडी पर कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा और ना ही आपकी आईडी वगैरह बैन होगी। तो गाइस कैसी लगी आपको आज की ये वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना। और अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए आए तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए इस तरह की रोजाना नई नई वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।